आज हम बात करेंगे एस्कोडेक्स जूनियर सिरप के बारे में। यह ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाया जाता है। यह 60 ml की पैकिंग 100 रुपीज़ में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। दोस्तों इस सिरप का यूज बच्चों में होने वाली सूखी खांसी, सर्दी, जुकाम और गले में खसखस आदि समस्याओं के लिए किया जा सकता है। इस सिरप का यूज डॉक्टर की सलाह से ही लें। 3 से 5 साल तक के बच्चे को आप 5 ml दे सकते हैं। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें दोस्तों।